हाय एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल और आप देख रहे हैं क्लिनिकल डॉक्टर.NX और मैं हूं आपके साथ आपका अपना डॉक्टर नाजिम अंसारी। तो आज हम बात करेंगे कफ यानी खांसी के बारे में, जिससे लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। डियर ऑल व्यूअर्स, खांसी एक बहुत भयानक बीमारी है जिसका सही समय पर ट्रीटमेंट ना किए जाने पर ये लंग्स खराब कर देती है। भारत देश में 30.4% केसेस इस डिसीज़ के आज भी आते हैं। इसका रेशियो कोविड-19 के समय में तो और भी बढ़ गया था। अन्यथा इसका सही समय पर ट्रीटमेंट लें तो वीडियो में इसके लक्षण, वजह और इलाज बताएंगे। शुरू करते हैं, लेट्स स्टार्ट। जानते हैं इसके कॉजेज। कफ गले और लंग्स के इन्फेक्शन के कारण होती है और ये अपने आप में कोई डिजीज ना होकर दूसरी डिजीज का सिम्टम्स है। जानते हैं इसकी वजह यानी कॉजेज। टॉन्सिल्स यानी गिल्टियों की सूजन, स्ट्रेप थ्रॉट यानी खराब गला, कॉमन कोल्ड यानी सर्दी जुकाम, लैरेंजाइटिस यानी स्वर यंत्र प्रदाह, वायरल इन्फेक्शन जैसे चिकन पॉक्स, मीजल्स, मोनोन्यूक्लियोलस आदि, वूफिंग कफ यानी काली खांसी और एलर्जी, अस्थमा यानी दमा, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस यानी पुराना श्वासनशोथ, ट्यूबरक्लोसिस यानी क्षय रोग। अब जानते हैं खांसी कितने प्रकार की होती है। तो जानते हैं टाइप्स ऑफ कफ। खांसी आमतौर पर 3 प्रकार की होती है। नंबर 1 पर है ड्राई कफ यानी सूखी खांसी। नंबर 2 पर है मॉइस्ट कफ यानी बलगम वाली खांसी और नंबर 3 पर है वूफिंग कफ यानी काली खांसी, जो कि दौरे के रूप में आती है। जानते हैं इससे जुड़े कुछ इंस्ट्रक्शंस। इसके इंस्ट्रक्शंस में कफ के वास्तविक कारणों का पता लगाकर ही ट्रीटमेंट शुरू करें। हल्का गर्म पानी पीना चाहिए। पेशेंट को बेड रेस्ट करना चाहिए। पेशेंट को स्मोकिंग तथा अल्कोहलिज्म नहीं करना चाहिए। स्पाइसी फूड या फ्राइड फूड नहीं खाने चाहिए। पेशेंट को न्यूट्रिशन रिच डाइट लेनी चाहिए। अब जानते हैं इसका ट्रीटमेंट। इसके ट्रीटमेंट में नंबर 1 पे है, जैसा कि आप बताया जा चुका है कि खांसी 3 प्रकार से होती है। नंबर 1 ड्राई कफ हो तो नंबर 1 पे ड्राई कफ हो तो सिरप स्कॉर्डिल D+, इसमें डेक्स्ट्रो मेथोफन हाइड्रोब्रोमाइड, फेनिलरफेरिन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेरामाइन मैलिट साल्ट होता है। ये सिरप सुबह, दोपहर और शाम 5 ml दिया जाना चाहिए। अगर मॉइस्ट कफ हो तो सिरप ग्रीलंगटस BM, इसमें टर्ब्यूटालिन सल्फेट एंड ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड साल्ट होता है और ये सिरप सुबह, दोपहर और शाम 5 ml दिया जाना चाहिए। अगर तकलीफ ज़्यादा है तो 10 ml भी कर सकते हैं तथा इसके साथ टैबलेट ग्रीलंगटस BM दे सकते हैं। अगर खांसी ज़्यादा हो तो 1 गोली सुबह, दोपहर और शाम दी जानी चाहिए। अगर वूफिंग खांसी यानी काली खांसी हो तो सिरप ग्रीलंगटस CD, इसमें कोडीन, फॉस्फेट एंड क्लोरोफेनिरामाइन मैलिट साल्ट होता है।
ये सिरप सुबह, दोपहर और शाम 5 ml दिया जाना चाहिए। इसके साथ एंटीबायोटिक्स के तौर पर कैप्सूल नोवामॉक्स 500 mg, यानी इसमें एमॉक्सिसिलिन ट्राइहाइड्रेट साल्ट होता है, और ये कैप्सूल सुबह और शाम 5 दिन लगातार दें, या फिर इसकी जगह टैबलेट लीवोफ्लॉक्स 500 mg, इसमें लीवोफ्लॉक्सासिन साल्ट होता है। ये टैबलेट सुबह और शाम 5 दिन लगातार खाने के बाद दी जानी चाहिए। अगर कोल्ड, सर्दी या बॉडी एच तथा बुखार हो तो टैबलेट सॉल्विन कोल्ड 1 गोली सुबह और शाम दी जानी चाहिए। लेकिन अगर कफ ज़्यादा सीवियर हो तो और कंट्रोल नहीं हो तो इंजेक्शन मोनोसेफ 1 ग्राम, जिसमें सेफ्ट्राजोन साल्ट बाईबेन धीरे धीरे 5 दिन तक लगाया जाना चाहिए। नोट: उपर्युक्त सभी ट्रीटमेंट के उपचार करने के बाद आराम ना मिले तो निम्नलिखित इन्वेस्टिगेशन कराने चाहिए, जैसे स्पूटम टेस्ट, ABF एंड कल्चर, ब्लड शुगर, HIV टेस्ट, एक्सरे, HB, BBC, ESR आदि टेस्ट सब करवा सकते हैं। टेस्ट में आई कमी को पूरा करें। धन्यवाद। डिस्क्लेमर: डियर व्यूअर्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू।